ओके सो मिसकंसेप्शन अबाउट द एंटरप्रेन्योर्स. मिसकंसेप्शन का मतलब क्या होता है? गलत फहमी. एंड वी ऑलरेडी कंप्लीटेड दिस टॉपिक. सो हु इज गोइंग टू टेल मी अबाउट द मिसकंसेप्शन अबाउट द एंटरप्रेन्योर्स एंड ऑनलाइन क्लास? प्लीज टर्न ऑन योर कैमरा एवरीवन. प्लीज टर्न ऑन योर कैमरा एवरी स्टूडेंट. ओके वन बाय वन, हु इज गोइंग टू टेल मी अबाउट द मिसकंसेप्शन अबाउट एंटरप्रेन्योर्स? एंड लेट मी टेल यू बिफोर हियरिंग दीज आंसर्स. In the first week of April, most probably I'm going to take the presentation on the various type of companies, startups like Zomato, like Ola. You all can just need to make the presentation. 5 students will be in one group. एक ग्रुप में 5 बच्चे होंगे. कितने स्टूडेंट्स हैं क्लास में? 30 है मान के चलो. तो 30 बच्चे हैं तो लाइक 5-6 ग्रुप्स आपके बन जाएंगे, 5 ईच. ठीक है. और एक एक टॉपिक जो है आप खुद से अगर चूज करना चाहते हो तो कर सकते हो. बहुत सारे स्टार्टअप्स हैं जैसे मामा अर्थ है, फिर आपका ओला वगैरह है, आपका जोमैटो है, फिर फोन पे है, भारत पे है ना. सो ये किसी भी टॉपिक को लीजिए और यू कैन स्टार्ट द प्रेजेंटेशन. यू कैन मेक द प्रेजेंटेशन एंड यू हैव टू प्रेजेंट इट इन द क्लास. ठीक है. सिंस फर्स्ट वीक ऑफ अप्रैल आई एम गोइंग टू अनाउंस इट इन योर ग्रुप एज वेल. चलिए. सो हु इज गोइंग टू टेल मी अबाउट द मिसकंसेप्शन? व्हाट आर द मिसकंसेप्शन? Anyone? Misconception क्या है? पहला point. Very good. So first point is entrepreneurship. Entrepreneurs are born and entrepreneurship जो है वो क्या है? Heredity है. यानी कि आपका जो entrepreneurs है वो बचपन से जब वो पैदा होता है वैसे वो entrepreneurs ही होता है. This is not truth. It is not truth. Why? Because अगर ऐसा होता तो we don't require any kind of institutes or colleges who are giving the knowledge and information about the entrepreneurship. We don't require a training system in so many colleges. If we are talking about the EDII, Entrepreneurship Development Institute of India, that was basically established in 1983 for this reason, for the training purpose, for giving the information, for giving the courses, degrees on this entrepreneurship. Even they are basically conducting the MBA program and they are giving the knowledge about the entrepreneurs, that how you can start the business. है ना. तो अगर ऐसा होता कि बचपन से ही पता लग जाता कि ये बड़ा होगा और ये entrepreneur ही बनेगा और उसकी qualities आपको दिखने लग जाती, ये possibility है? No. हेरिडिटी भी नहीं है क्योंकि फिजिकल और नेचुरल थिंग्स जो होते हैं वो आपके हेरिडिटी हो सकती है. राइट. लाइक योर लुक आपके माँ बाप पे जाते हैं, पेरेंट्स पे जाते हैं, आपकी फैमिली में एक हो सकता है रिजम्बलेंस हो सकता है ना. कुछ और ऐसे डिजीज भी होते हैं जो फैमिली से आ जाते हैं, कुछ ट्रेट्स होते हैं जो फैमिली से आते हैं. लेकिन एंटरप्रेन्योरशिप कोई ऐसा ट्रेट नहीं है जो आपके फादर से आप में आ सकता है ना. Yes, you can take the information, knowledge can be acquired, but it is not possible that his business mind is going to be in you as well. It cannot be transferable. It is not a heredity. Clear ho gayi baat? And in some of the cases, if you are a good entrepreneur because your family is in that business and all, so it might be possible because of the atmosphere and environment, but it is not because of the heredity and because the entrepreneurs are born like entrepreneurs. ठीक है, clear हो गया. Second point, ये मैं हर class में जो पिछली class में पढ़ाई होती है उसको revision करते हुए आगे बढ़ती हूँ. तो आप लोग कोशिश कीजिए कि आप लोग भी interact कीजिए class में. ठीक है. Second point, who is going to tell me about the misconception of an entrepreneur? Ma'am, entrepreneurs are profit hungry and exploit laborers. Very good. Sanjali, very nice. But beta, jab bhi answer dena hai, to hand raise karke dena. ठीक है. I respect your feelings ki wo jaldi mein ho jata hai kai baar, lekin still. Chaliye. So entrepreneurs are profit hungry and they exploit the labor. ये जो लाइन है ये बता रहा है कि जो एंटरप्रेन्योर्स होते हैं जब आप बिजनेस अपना शुरू करते हैं तो आपका मेन रीजन होता है प्रॉफिट अर्न करना. एंड दैट इज ट्रू समहाउ, बट इट इज नॉट अ प्राइमरी रीजन. यानी कि अगर आपने जैसे बिजनेस शुरू किया और आप तुरंत से प्रॉफिट चाह रहे, फायदा चाह रहे हैं, ये ऐसा कोई प्राइमरी गोल नहीं होता एंटरप्रेन्योर्स का. लेकिन बिजनेस अगर आपको लॉन्ग टाइम तक रन करना है तो प्रॉफिट तो चाहिए. लेकिन जब आप बिजनेस एक बार आपने स्टैब्लिश कर दिया तो आप चाहेंगे कि आपके बिजनेस का गुडविल इंक्रीज हो.
है ना, आपके बिजनेस के बारे में लोग जाने, रिकॉग्निशन हो, इक्विटी, ब्रांड इक्विटी इंक्रीज हो, आपके प्रोडक्ट सर्विसेज का आपको फीडबैक मिले जिससे आप इम्प्रूवमेंट कर सके, है ना, कस्टमर बेस बनाए आप अपने बिजनेस के लिए जो आपके प्रोडक्ट्स को लोग खरीदे, है ना। लेकिन प्रॉफिट ही अर्न करना है तो प्रॉफिट अर्न करने का बहुत सारा तरीका होता है, अनएथिकल वेज सम कंपनीज आर यूजिंग, सो एंटरप्रेन्योर्स आर नॉट गोइंग टू डू सो, एंड एवरी एंटरप्रेन्योर्स आर नॉट सेम, सो एक्सेप्शनल केसेस आर देयर ऑब्वियसली, ठीक है, लेकिन इट इज नॉट पॉसिबल दैट एवरी एंटरप्रेन्योर्स आर डूइंग द सेम थिंग, है ना। सम पीपल आर डूइंग फॉर कॉन्ट्रीब्यूशन इन द इकोनॉमी, सम पीपल आर डूइंग इट फॉर द सोशल अवेयरनेस, सम पीपल आर डूइंग फॉर द बोल सकते हैं ना इंक्रीजिंग या फिर फॉर एलिवेटिंग द पॉवर्टी, है ना। तो ये सारी चीजें, बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं, कुछ डिस्पैरिटी को कम करने के लिए, एक जो आपके डिस्क्रिमिनेशन है आपके इकोनॉमी में या स्टेट्स में जो डिस्क्रिमिनेशन, उनको कम करने के लिए। तो हर एक कोई का अपना प्राइमरी गोल होता है, वंस दैट प्राइमरी गोल इज अचीव्ड, यस यू वॉन्ट अ प्रॉफिट, बिकॉज अपने पॉकेट से कोई भी बिजनेस नहीं कर सकता, दैट इज द ट्रुथ। You want to be in market, then you what you all have to do, you have to basically, आपको profit चाहिए, लेकिन सिर्फ profit के लिए काम करें और आप exploit करो लोगों को, labors को, consumers को, अपने employees को, this is not the truth about the entrepreneurs, right? Even in the some of the कुछ companies ऐसी हैं जहां पर entrepreneurs, जो entrepreneurial जो businesses हैं या जो startups हैं, वहां पर employees को as a partners treat किया जाता है, they are not treating them as an employee. But they are treating them as a partner, right? And their words are also a big thing in the organization. So we cannot say that in every organization such kind of things are going on and every entrepreneurs are basically work for the profit only. है ना? Next point, who is going to tell me about it? और ये अब मैं दो point explain कर चुकी हूँ, अब third point कोई खुद से explain करेगा. Third one, who is going to tell me about it? Misconception. Online and offline class, raise your hand. Third point, misconception. Yes, Anjali. Ma'am, the third misconception about the entrepreneurs are dishonest, but not in all the circumstances. There are lots of people who are entrepreneurs. They have also integrity in such sense and who serve the society in the bona fide intention, not to cheat them, not in mala fide intention. They have also, they work in good faith for the social welfare of the society, and also the, or within the organization, they also treat the people in bona fide way. I don't want to. और कुछ बोलना है संजली? और बोलना है कुछ बेटा? You are done speaking. Good. Not at all. Anyone else in the offline class? चलिए बताइए, ये word को बताइए, entrepreneurs are dishonest. चलो भाई सीए बताइए. Misconception is entrepreneurs are dishonest. Entrepreneurs are dishonest. हाँ. It is a misconception. You can explain it in Hindi and English as well. There is no problem with that. कुछ entrepreneurs होते हैं जो एक्सेप्शन केस में जो होते हैं कुछ एंटरप्रेन्योर जो डिसऑनेस्ट होते हैं, लेकिन हर एंटरप्रेन्योर डिसऑनेस्ट नहीं होता. वो सारे एंटरप्रेन्योर इकोनॉमिक में सपोर्ट करने के लिए बिजनेस स्टार्ट करते हैं, और जितने वो इन्वेंशन या इनोवेशन करते हैं वो पब्लिक सोशल वर्क के लिए करते हैं. वेरी गुड. एनीथिंग एल्स यू वांट टू ऐड ऑन? Okay, very good. So I guess this point is clear to everyone that entrepreneurs are dishonest. Dishonest का मतलब वो corrupted है. तो ऐसे possibility नहीं है. Exceptionals are there. Obviously some people are dishonest because of the some reason. It might be possible that कुछ startups के लिए जब आप documentation करा रहे हो, कुछ करा रहे हो, तो आप कुछ unethical चीजें कर सकते हो, है ना? Wrong direction ले सकते हो. But उनका जरूरी नहीं कि हर एक entrepreneur same होता है. Right? So some people are very ethical, जो मैंने आपको बताया ethics का मतलब उनमें moral values होती है. What is right and what is wrong, they are able to differentiate, as well as social values भी होती है कि हम एक society में जब काम करें तो we cannot deal with the people in a corrupted form, और उनको हम गलत quality, मैंने वही बताया जो first point है वही है कि हमने कुछ उनको spoiled item दे दिया, वैसे items दे दिया जो hazardous है,
राइट सो द पीपल आर नॉट सेम इन एवरी सिचुएशन सो एंटरप्रेन्योर्स जो डिसऑनेस्ट होते ये ट्रू नहीं है ठीक है और कुछ ऐसे भी एंटरप्रेन्योर्स हैं जैसे मैंने बताया था आपको रतन टाटा है ना रतन टाटा जो है ही इज अ फिलैंथ्रोपिस्ट फिलैंथ्रोपिस्ट का मतलब क्या होता है ही इज नॉट ओनली अ इंडस्ट्रियलिस्ट बट दे आर बेसिकली प्रोवाइडिंग द डोनेशन ही इज वर्किंग फॉर द इकोनॉमी ऑफ द कंट्री एज वेल अभी कोविड का आया तो करोड़ में दे बेसिकली गेव द डोनेशन फॉर कोविड एसेंशियल्स राइट सो इन शॉर्ट वी अंडरस्टैंड दैट इट इज नॉट ट्रूथ की दैट एवरी एंटरप्रेन्योर्स और एवरी बिजनेस पर्सन आर डिसऑनेस्ट क्लियर चलिए नेक्स्ट वन इज हु इज गोइंग टू टेल मी अबाउट नेक्स्ट पॉइंट नेक्स्ट वन हु इज गोइंग टू टेल मी अबाउट द नेक्स्ट पॉइंट नहीं वो मैं पॉइंट नहीं बताऊंगा वो आपको बताना है ऑफलाइन एंड ऑनलाइन क्लास एनी वन रेज योर हैंड ओके बताओ हाँ बताओ हाँ यस खुशी चलिए अब एक्सप्लेन कीजिए मुझे इसको खुशी खुशी एक्सप्लेन मी दिस पॉइंट यस मैम ओनली रिच पीपल कैन बी एंटरप्रेन्योर्स इट मींस मैम इट इज द मिसकंसेप्शन अबाउट एंटरप्रेन्योर्स दैट ओनली रिच पीपल कैन एंटरप्रेन्योर can do entrepreneurship because for entrepreneurship we jo person hona chahiye wo skill hona chahiye talent hona chahiye or if there is a lack of finance fund and capital then there is some financial institution from which we get debt and funds for start for a business for example NABARD and some others financial institute which help the entrepreneurs for starting a business and there is also some investors who want to invest in our business entrepreneurs are favored by luck good khushi but you just need to explain this point that luck is something which is giving us a bol sakte na jo bahut bhagya ke tej hote hain jo bahut fortunate hote hain jinhone business shuru kiya no ma'am I'm not explaining this point I'm explaining the only rich people can be entrepreneurs okay actual mein I just want the explanation of this entrepreneurs are favored by luck okay very good ma'am explain this ma'am sanjali very nice rukiye class mein bhi mauka dete hain bachcho ko chaliye kaun batayega mujhe ye point explain kijiye ma'am entrepreneurs are favored by luck this is one of the mis but entrepreneurs are favored by luck ye misconception hai entrepreneurs are favored by luck वेरी गुड वेरी गुड ओके सो एंटरप्रेन्योर्स आर फेवर्ड बाय लक इसका मतलब ये है कि कंज्यूमर जो भी आपके एंटरप्रेन्योर्स हैं उनको उनका फॉर्चून बोल सकते हैं भाग्य अच्छा है एक तरीके से कि उन्होंने बिजनेस शुरू किया और बिजनेस चल गया सक्सेसफुल हो गया इनकी मेहनत का कोई यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि मेहनत की जरूरत नहीं है योर लक इज गोइंग टू वर्क सो एंटरप्रेन्योर्स को क्या करना चाहिए दे विल स्टार्ट द बिजनेस एंड दे विल आफ्टर दैट दे विल एंजॉय हियर एंड देयर दे कैन मूव वैंडर हियर एंड देयर घूमो फिरो आराम से एंजॉय करो बिकॉज लक इज योर लक इज गुड देन दैट बिजनेस विल डेफिनेटली सक्सेसफुल दिस इज नॉट ट्रुथ Yes, sometime it can be कि opportunity आपके पास मिला और उस opportunity को आपने properly grab किया और उसको explore किया जब आपने तो हो सकता है कि आपका कहीं वो time अच्छा हो it can be the possibility but हर time luck भी होता है चलिए मान के भी चलते luck होता है लेकिन ये हर time हर entrepreneurs के साथ नहीं है उनका hard work उनकी sacrifices के बारे में कौन बोलेगा फिर है ना so अगर उनका सिर्फ luck होता तो हर दूसरा पर्सन जो भी सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर बन जाता है क्योंकि उनके लक अच्छा है ना सो इट दिस इज नॉट अ करेक्ट पॉइंट टू डिफाइन अबाउट द एंटरप्रेन्योर्स बिकॉज दे आर डूइंग देयर हार्ड वर्क करते हैं एफर्ट देते हैं सैक्रिफाइसेस करते हैं वो अपने पर्सनल टाइम को खत्म कर लेते हैं प्रोफेशनल टाइम में वो एंटर हो जाते हैं दीज आर सैक्रिफाइसेस राइट सो इन शॉर्ट वी कैन सी एंड फाइनेंशियल सैक्रिफाइसेस के बारे में भी है कि आप अपने रिस्क में रहते हो तो ये सारी चीजें लक से तो नहीं होता ना इट इज ऑल अबाउट योर हार्ड वर्किंग योर परसिस्टेंस ठीक है और परसिवरेंस
राइट. नेक्स्ट वन इज, नेक्स्ट पॉइंट हु इज गोइंग टू एक्सप्लेन, ओनली रिच पीपल कैन बिकम एंटरप्रेन्योर्स. चलिए बताइए, एक्सप्लेन इट. इसका पहले मतलब बताइए, इसका मतलब क्या हुआ, इस लाइन का मतलब. हाँ, एंटरप्रेन्योर बन सकते हैं या नहीं बन सकते. मिसकंसेप्शन स्टेटमेंट क्या होगा कि एंटरप्रेन्योर्स आर एंटरप्रेन्योर्स, मतलब कौन बनेगा, दे आर ओनली रिच पीपल. So this is a misconception statement. So it is a negative statement. You just need to justify that it is not correct. Bataiye. Ma'am, depend karta hai. So entrepreneur hote hai. Us person ke jo jiske paas knowledge rahega aur hard work karne ka wo taqat hoga, wahi. ठीक है, good. At least you tried. बैठो. चलो तुम बताओ. Stand up. बस वही बन सकता है. ये लाइन वही चीज कह रहा है. बैठो. मुझे पता है कि आधे बच्चे ध्यान से नहीं सुनते क्योंकि थ्योरेटिकल पेपर है, तो दिमाग से हटा दो, कोर पेपर है. ठीक है, एग्जाम होगा यूनिवर्सिटी. So this line, what it is saying, and one more thing, कि मैं चाहती हूँ हर बच्चा क्लास में पार्टिसिपेट करे. Whatever your point is, I am going to listen it. But please participate in the class. I don't want one or two students only to participate. चलिए, only rich people can become entrepreneurs. इसका मतलब ये हुआ कि सिर्फ जो अमीर लोग हैं वही entrepreneurs बन सकते हैं. ये misconception है, ये गलत फहमी है. अगर सिर्फ अमीर लोग बन सकते, ठीक है, entrepreneurs, मतलब आपके पास 50 लाख रुपीज है and you know you will become entrepreneur, is it true? No, because how to utilize that 50 lakh rupees, we required the common sense, we required the knowledge, we required information, market information, consumer base, types of product, government compliances. So ye sari information ke bina wo 50 lakh ka utilization kaise karoge, hai na. Aur second cheez ki agar sirf ameer hi log paise ko, jo paise wale hain ya jo rich hain, sirf wahi entrepreneur ban sakte, to government ko financial assistance dene ki kya zarurat thi. They don't require to give the financial assistance to the people, but actual mein financial assistance ke liye aapko pata bhi hai, small industrial development bank of india hai, they are providing the financial support to the small, bol sakte hain ye rural people, they are providing small areas mein aapke jo हैंडीक्राफ्ट के लोग हैं या फिर पॉटरी वगैरह जो बिल्कुल ही कॉटेज विलेज इंडस्ट्रीज पे बेस्ड हैं, उनको भी वो प्रोवाइड करते हैं फाइनेंशियल असिस्टेंस. बहुत सारे स्टार्टअप्स के लिए आपकी नाबार्ड है, ठीक है, नेशनल एग्रीकल्चरल बैंक फॉर रूरल डेवलपमेंट है, दे आर बेसिकली प्रोवाइडिंग द लोन एंड द फाइनेंसेस फॉर वॉट, फॉर एंटरप्रेन्योरशिप, फॉर स्टार्टअप्स, एज वेल एज द रीजनल रूरल बैंक्स आर डूइंग दैट. So there are multiple banks who are basically providing the financial assistance and financial help to the people who can start the business without a single money. जिनके पास एक रुपया नहीं है, they can also basically become a business person or entrepreneur if you are getting loan or financial assistance from the bank. So bank की क्या जरूरत थी फिर? जरूरत थी rich people entrepreneur बनेंगे जब they are already, हमने exclude कर दिया आपके poor people को, middle class family के लोगों को, कि वो बन ही नहीं सकते entrepreneur. तो सिर्फ rich people के लिए हमने सिर्फ bank की facility तो provide नहीं करनी है, क्योंकि उनके पास तो पैसे हैं ही. सही बात है ना. तो इट इज अ मिसकंसेप्शन कि सिर्फ रिच पीपल बन सकते हैं. आपकी आइडिया बेटर होनी चाहिए, इनोवेशन सही होना चाहिए, कंज्यूमर नीड को एनालाइज करना आना चाहिए, इंफॉर्मेशन होना चाहिए. नहीं तो अगर वो पैसे आपके पास अगर है भी ना, तो बेटर यूटिलाइजेशन आपको कभी भी नहीं आएगा, है ना. सो दिस इज द पॉइंट, ओनली रिच पीपल कैन बिकम एंटरप्रेन्योर्स. नेक्स्ट वन इज, हाँ, हु इज गोइंग टू एक्सप्लेन अबाउट इट इन द क्लास, बताइए. नेक्स्ट पॉइंट जो है, एंटरप्रेन्योरशिप इज अ मोनोपोली ऑफ सर्टेन कम्युनिटीज. कौन बताएगा ये? हु इज गोइंग टू टेल मी अबाउट इट? यस, सुयस. मैंने उसको बताया भी, मैं उसको भी बताइए व्हाट दिस पॉइंट इज स्पीकिंग अबाउट. जो उस पर कमेंट करेगा फिर वो सारे पॉइंट्स एक्सप्लेन करेगा. चलिए, ये पॉइंट क्या बोलना चाहता है? तो मैं आपको बोलना चाह रहा हूं कि एंटरप्रेन्योरशिप से उन कम्युनिटीज में चल सकता है जो स्टार्टिंग से करते हैं,
मोनोपोली समथिंग विच इज नोन एज अ पावर. ठीक है, सो ये जो लाइन है वो ये कहना चाह रहा है कि कुछ ही कम्युनिटीज का इसमें मोनोपोली है, यानी कुछ ही कम्युनिटीज इसमें टिक सकते हैं, बिजनेस कर सकते हैं, राइट. हाँ चलो बोलो. हाँ बोलो, एक्सप्लेन करो कि ये सच है या नहीं है. सच ये सच नहीं है. बिजनेस का एंटरप्रेन्योरशिप नहीं, बिजनेस बिजनेस जो करते हैं वो जरूरी नहीं कि हमारा वही करे. जैसे उनके जो जनरेशन आ रही है, जरूरी नहीं कि उनको भी उसी बिजनेस में घुसना, बिजनेस इन्वॉल्व होना. एग्जैक्टली. हाँ. And there are other communities as well who are basically doing the business. So we cannot ask each and every business person that what is your caste, but it is not truth that one or two community or one, matlab, only one or two communities, like we are taking Baniyas and Gujaratis, that they have a monopoly rights. कि सिर्फ वही business कर सकते हैं. उसके अलावा बाकी जो आपके other states हैं, तो Gujaratis तो Gujarat में कर सकते हैं business, right? And the Baniyas can do the business. Yes, that is the truth. Something. Yes, their business. वो जो होते हैं वो business में ज़्यादा involved रहते हैं. ये सच बात है कि अगर उनके पूर्वज जो हैं ancestors जो हैं वो business कर रहे हैं तो उनको अगर profitable लगता है business तो long time तक उनकी family इस business को carry करके आगे चलती है. लेकिन ये जरूरी नहीं है कि इस particular वजह से आपके जो other communities हैं वो business नहीं कर सकते. और ये भी ट्रुथ नहीं है कि सिर्फ यही कम्युनिटीज गुजराती मारवाड़ीज एंड बनियास जो हैं अगर वही करेंगे बिजनेस तो वही सक्सेसफुल होंगे. बिकॉज आई सॉ द मल्टीपल अदर कम्युनिटीज एज वेल हु आर एंगेज्ड इन द बेसिकली बिजनेस एंड दे आर सक्सेसफुल. सो इट इज नॉट करेक्टली ट्रू, राइट. सो एवरीवन हैव राइट टू स्टार्ट द बिजनेस. इवन द गवर्नमेंट इज नॉट डिफरेंशिएटिंग यू ऑन द बेसिस ऑफ कम्युनिटीज एंड ऑन द बेसिस ऑफ द पर्टिकुलर एरिया दैट यू आर गुजराती, दे आर गोइंग टू गिव यू एक्स्ट्रा प्रेफरेंसेस फॉर द बिजनेसेस. Even government and is not doing such kind of thing. So how we can assume that this is not truth? Okay. So what I already told you ki if you will go to the Chandni Chowk, jo hai aapka, wahan par Punjabis are also involved in the business and they are very successful in that. So we cannot say that only Baniyas, Marwaris or aapke Gujaratis they have a right for doing the business. If they have, so it is not possible for Gujaratis and a particular community to do business in every part of the country. It is not possible, right? सही बात है, समझ में आया सबको? Clear हो गया? Okay. Online class, I am asking from you all. These points are clear. Okay. Next one is, एक और लिखिए. A successful business is all about the right idea. It is also one of the misconception. A successful business is all about the right idea. A successful business is all about the right idea. Is all about the right idea. ठीक है. So it is a belief. A successful business लिख लिया is all about the right idea. See, somehow the ideas are important because if you don't have idea how you are going to implement it, how you are going to do the planning work, right? So ये चीज सही बात है कि अगर आपके पास proper ideas नहीं है तो business को चलाना मुश्किल है. But it is not all about the ideas only, but working on those ideas also going to work. So अगर आपने अच्छा idea choose कर लिया तो half of the journey will be completed as a successful entrepreneur. Somehow it is true. But everything is based on the idea only. It is not true. Clear है ना? So it is मतलब यहाँ पर आपके resources आपके पास होने चाहिए. वो ideas को complete करने के लिए आपके पास resources होने चाहिए. आपकी capability होनी चाहिए. तो वो सारी चीजें भी यहाँ utilize होगी. Clear है? Next one is every inventor is an entrepreneur by default. Every inventor is an entrepreneur by default. Every entrepreneur is an entrepreneur by default. Inventor. Every inventor. I-N-V-E-N-T-O-R. Inventor is an entrepreneur by default. ठीक है. सो वी ऑल नोस दैट द इन्वेंटर्स जो होते हैं आजकल के टाइम पे दे आर टोटली बेस्ड ऑन द टेक्नोलॉजिकल थिंग्स. ट्रू. सो दे आर टोटली बेस्ड ऑन द टेक्निकल इश्यूज, टेक्निकल प्रॉब्लम, टेक्निकल थिंग्स, मशीनरीज, न्यू एप्लीकेशन, सॉफ्टवेयर एंड ऑल दीज थिंग्स.
ट्रू. सो इट इज नॉट नेसेसरली कि जो भी आपके इन्वेंटर्स हैं वो ऑटोमेटिकली बिजनेस पर्सन बन जाएंगे, है ना. सो इन्वेंटर्स का जो मेन अर्ज होता है और जो मोटिवेशन होता है, दैट इज फॉर सॉल्विंग द प्रॉब्लम बाय मेकिंग द गुड्स. बट डूइंग द बिजनेस विद दैट गुड्स इट इज नॉट नेसेसरी. सम ऑफ द इन्वेंटर्स आर सेलिंग द फ्रेंचाइज, बहुत सारे फ्रेंचाइज सेल करते हैं, है ना. लेकिन जरूरी नहीं है कि जो टेक्निकल इनोवेटर्स हैं वो सारे के सारे आपके एंटरप्रेन्योर्स बन ही जाए, है ना. एक बिजनेस को रन करना शुरू ही कर दे 100%, राइट. बिकॉज इफ यू बिकम बिजनेस पर्सन सो यू हैव टू रिजॉल्व द प्रॉब्लम इन द ऑर्गेनाइजेशन एज वेल. यू कैन नॉट डील विद द मशीनरीज एंड यू कैन नॉट डील विद दैट फॉर एवरी प्रॉब्लम. लाइक इफ देयर इज अ कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन द टू एम्प्लॉइज, you cannot start making a machine which you are going to put in between that two employees. You cannot do that thing. So the subjective knowledge is also required to become an entrepreneur, hai na. Subjective knowledge, interpersonal skill honi chahiye aapme ki agar employees ke beech mein conflict ho raha hai aapke business mein to aap usko theek kar sake. Aap invention kar rahe hain, so inventor can always not, he or she is not always an entrepreneur. Always remember it. Some inventors are basically change themselves or convert themselves as an entrepreneur. That is truth. क्योंकि उनको business में enter करना है. लेकिन some people जो inventors होते हैं, उनका main reason होता है machineries, technology को develop करना, है ना. So this is what this line is speaking about. Clear हो गई बात, समझ में आया. A first success leads to low risk on the second. ऐसा माना जाता नहीं, रहने दो इसको. बहुत सारे पॉइंट्स ऐसे मैंने लिखवा दिया है, ठीक है. सो आई गेस, हाँ, एक और चीज है कि एंजॉय द फ्लेक्सिबिलिटी टू द मेक योर ओन डिसीजन. सो समहाउ इट इज ट्रू कि इफ यू आर वर्किंग इन द ऑर्गेनाइजेशन देन यू हैव अ राइट. इफ यू आर एन एंटरप्रेन्योर और अ बिजनेस पर्सन, यू हैव अ राइट, यू कैन टेक द डिसीजन. बट ऑल द टाइम डिसीजन इज नॉट अप टू यू. इफ वी विल टेक द एग्जांपल ऑफ all the times you are enjoying the flexibility, it is not possible in a bol sakte in a real world. To yahan par problem ho sakta hai, jaise kai baar aapke naye demand karne ki zarurat hai aapke partners se, aapke investors se, aapke suppliers se, to kai baar unke decision bhi aapke decision ko affect karte hai. Aisa nahi ki aapne jo decide kar liya it is going to work for the every stakeholders. Jo aapke suppliers hai, aapke investors hai, unke bhi jo decision matter karte hai na. So, उनके डिसीजन से भी आपका डिसीजन इफेक्ट होगा. सो फ्लेक्सिबिलिटी बचा क्या, नहीं ना. सो इन सम ऑफ द सिचुएशन फ्लेक्सिबिलिटी इज देयर, नो वन इज गोइंग टू रूल ऑन यू, इट इज द ट्रुथ. बट इफ यू आर डूइंग वर्क इन अ विद द डिफरेंट पीपल, सो मेनी पीपल, इफ यू आर वर्किंग विद द स्टेक होल्डर्स, सो देयर डिसीजन ऑल्सो मैटर्स, राइट. आगे बस समझ में, तो दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द मिसकंसेप्शन. ओके, लेट्स मूव टूवर्ड द शम्पिटर थ्योरी. Let's move toward the Schumpeter theory. Schumpeter theory. Okay, so what is I already told you something about it. Schumpeter jo hai, what information he gave about the entrepreneurship, that the entrepreneurship is based on the innovation with the new ideas. It is totally based on ideas. And theek hai. तो आपको जो ये थ्योरी को हम कहेंगे इनोवेटिव थ्योरी या एंटरप्रेन्योरशिप. शम्पिटर थ्योरी ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप या इनोवेटिव थ्योरी, दोनों में से कोई भी क्वेश्चन आएगा यू हैव टू राइट द सेम आंसर, ठीक है. सो शम्पिटर जो है ये वन ऑफ द बोल सकते हैं, इन्होंने ये थ्योरी जो दिया इट इज अराउंड इन 1991, ठीक है. शम्पिटर बिलीव करते हैं दैट क्रिएटिविटी और इनोवेशन इज द की फैक्टर फॉर द एंटरप्रेन्योर्स फील्ड ऑफ स्पेशलाइजेशन. जस्ट राइट दीज पॉइंट्स, लिखते चलिए. शम्पिटर क्या बिलीव करते हैं, ही बिलीव्स दैट क्रिएटिविटी और इनोवेशन इज द की फैक्टर्स. अच्छा, जो थ्योरी होता है वो आपका नैरो भी हो सकता है, वाइड भी हो सकता है. तो पीटर ड्रकर की जो थ्योरी है वो बहुत ज्यादा वाइड है, शम्पिटर की थ्योरी है इट इज नैरो, बिकॉज दे आर टॉकिंग अबाउट द इनोवेशन, दे आर नॉट टॉकिंग अबाउट द अदर फैक्टर्स, राइट. सो शम्पिटर बिलीव्स दैट क्रिएटिविटी और इनोवेशन इज द की फैक्टर इन एनी एंटरप्रेन्योर्स फील्ड ऑफ स्पेशलाइजेशन, ठीक है. और ये क्या मानते हैं, ये एक चीज और मानते हैं, क्योंकि आपने इनोवेशन किया तो इनोवेशन का आप बताइए कि बेस क्या हो सकता है.
what can be the base of the innovation? The knowledge. Knowledge is always there if you are innovating, if you are making something. ठीक है, कुछ information. अब जैसे market में information आया कि भाई pollution से related. तो ई रिक्शा आ गया ना, जो मैंने एग्जाम्पल पहले भी दिया आपको. सो इंफॉर्मेशन जब आपके पास होगा तभी आप कुछ इनोवेट कर सकते हो. सो रात में सपने में आया कि ये इनोवेशन करना, इट इज नॉट पॉसिबल, राइट? सो शम्पिटर मानते हैं, वो आर्ग्यू करते हैं कि जो नॉलेज है वही एक ऐसा आपका टूल है एंटरप्रेन्योर्स का, जिसको लेकर के वो लॉन्ग टाइम तक क्या कर सकते हैं, चल सकते हैं, वर्क कर सकते हैं. ठीक है, अगर वो सक्सेसफुल बनना चाहते हैं तो. सो इनोवेशन और क्रिएटिविटी जो है वो की फैक्टर है आपके एंटरप्रेन्योर्स के लिए. और आपका जो नॉलेज है वही आपके लॉन्ग टाइम तक आपके बिजनेस को सक्सेसफुल बनाएगा. तो लॉन्ग टाइम तक आप लेकर के अपने नॉलेज को चलते हैं. ठीक है, और ये क्या बोलते हैं, ही ऑल्सो बिलीव्ड, लिखिए इसमें, ही आर्ग्यूड दैट नॉलेज कैन ओनली गो अ लॉन्ग वे in helping an entrepreneur to become successful. ठीक है, यहां तक समझ में आया सबको ये पॉइंट? आगे लिखिए, मैं समझाती हूं पहले फिर लिखिएगा. कि ये बिलीव करते हैं इन डेवलपमेंट एज अ प्रोसेस विच है इन्वॉल्व रिफॉर्मेशन. यानी आपको ये इनोवेशन जो आप लेकर चल रहे हैं वो रिजिड वे में आपको लेकर नहीं चलना है. नया नया कुछ बदलते रहिए, अडेप्टेशन करते रहिए, नॉलेज एक्वायर, नॉलेज जानिए मार्केट में क्या चल रहा है, इंफॉर्मेशन लीजिए. आप रिफॉर्मेशन का, ट्रांसफॉर्मेशन का भी काम कीजिए. ठीक है, और बहुत सारी चीजों पे काम कीजिए, इक्विपमेंट पे कीजिए काम. जैसे आपका एक इंडस्ट्री है, आपका एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है, तो मशीन में कुछ चेंजेस लेकर आइए, मशीन में बदलाव लेकर आए, नया टेक्नोलॉजी आया, आपने अपने मशीन को क्या करना है, बदलना है, चेंज करना है. ठीक है, सो आप रिफॉर्मेशन किस किस चीजों में कर सकते हैं? आप इक्विपमेंट प्रोडक्शन में कर सकते हैं. ठीक है, इक्विपमेंट्स ऑफ प्रोडक्शन, सॉरी, तो मतलब जो प्रोडक्शन के लिए इक्विपमेंट मशीनरीज यूज हो रही है उनमें आप चेंजेस ला सकते हैं इनोवेशन के थ्रू. आप आउटपुट्स में चेंजेस ला सकते हैं, जो रिजल्ट है आपके प्रोडक्शन इनपुट, मतलब एक प्रोडक्शन प्रोसेस से पता होगा, इनपुट्स, प्रोसेस एंड आउटपुट. ठीक है, सो आप आउटपुट में चेंजेस लेकर आ सकते हो. आप मार्केटिंग और इंडस्ट्रियल ऑर्गेनाइजेशन में भी चेंजेस ला सकते हो विथ योर इनोवेशन एंड क्रिएटिविटी. ठीक है, एंड दैट शुड बी इन द रेगुलर बेसिस. ऐसा नहीं आज इनोवेशन करके बिजनेस अच्छा कर लिया और आगे चल करके आप सेम कन्वेंशनल वे पे टिके हैं, तो ये पॉसिबिलिटी नहीं होनी चाहिए, राइट? तो चलिए आगे लिखिए. He believed development as consisting of a process which involved reformation on various equipments of production, various equipments of production, outputs, marketing and industrial organization. ठीक है, आगे बात समझ में? सो इनोवेशन इज एंड द क्रिएटिविटी ही इज टॉकिंग अबाउट, है ना? शम्पिटर जो है वो ये भी बिलीव करते हैं कि आपकी नॉलेज के अलावा, मतलब नॉलेज जो है वो तो इम्पोर्टेंट कैटलिस्ट है ही, इम्पोर्टेंट टूल है ही, उसके अलावा क्रिएटिविटी के बाद आप जो है ना प्रॉफिट भी कमाएंगे हेवीली कॉम्पिटिटिव मार्केट में, है ना? सो ही ऑल्सो व्यूड दैट अ नॉलेज इज द कैटलिस्ट, इट इज अ टूल फॉर बिकम अ सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर. बट विद दैट देयर इज ऑल्सो नेसेसरली कि आपका जो इंफॉर्मेशन, जो आपका नॉलेज, जो आपकी क्रिएटिविटी है वो आपको प्रॉफिट भी देगी, प्रॉफिट भी आप अर्न कर पाओगे उसे, हेविली प्रॉफिट इन द कॉम्पिटिटिव इन्वायरमेंट. बिकॉज इफ देयर इज अ कॉम्पिटिटिव इन्वायरमेंट, इट्स वेरी वेरी डिफिकल्ट टू गेट अ मार्केट, मार्केट को ग्रैप करना बहुत मुश्किल है. तो ये कहते हैं इस पर्टिकुलर आइडिया के साथ, इस इनोवेशन के आइडिया के साथ अगर आप आगे चलोगे
तो आपको प्रॉफिट भी अर्न करोगे आप। ठीक है, आगे लिखिए, ही बिलीव दैट क्रिएटिविटी एंड नॉलेज ही बिलीव दैट क्रिएटिविटी एंड नॉलेज was necessary if an entrepreneur was to accumulate a lot of profits in heavily competitive market, यानी अगर आप इनोवेशन क्रिएटिविटी और नॉलेज को एक्वायर करिएगा, तो अगर आप चाहते हैं कि आपको प्रॉफिट हो और प्रॉफिट अर्न करना है, सो दिस इज अ इम्पॉर्टेंट फैक्टर। सो लेट मी टेल यू वन थिंग, दैट इसके बारे में बोला गया है, स्ट्रम्पेटर ने 5 फंक्शंस बताया है कि अगर आप एक सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर बनते हैं तो आप किस तरीके से ये सारी चीजें कर सकते हैं। पहला, इंट्रोडक्शन ऑफ न्यू गुड्स, तो दैट इज ऑल्सो वन ऑफ द इनोवेशन। ये भी इनोवेशन है या नहीं, इंट्रोडक्शन ऑफ अ न्यू गुड्स। अब कोई गुड्स हम बनाते हैं, कोई प्रोडक्ट बनाते हैं, जैसे लैपटॉप बनाया, तो इसका क्या रीजन होगा? लैपटॉप का यूटिलाइजेशन है, कॉर्पोरेट वर्ल्ड में भी इसका बहुत काम है, आपके ऑफिस में काम है, आपको प्रोजेक्ट बनाना है उसका काम है ना। सो इफ यू आर इनोवेटिंग द प्रोडक्ट, इफ यू आर मेकिंग द प्रोडक्ट, ट्राई टू जस्ट अंडरस्टैंड द कंज्यूमर नीड एज वेल, दैट व्हाई यू आर मेकिंग दैट प्रोडक्ट। So if I'll give you the one of the example of the Shark Tank, that they basically given a demo of the ship line that is a mask for the glass, right? So many people are against that product. Why? The reason behind it is utilization, that he started that idea but he didn't understand that it is required in the society. So if we are making any of the new good, कोई भी गुड्स बनाते हैं तो उसका रिक्वायरमेंट होना चाहिए मार्केट में, है ना। सो यहाँ पर पहला फंक्शन है, जो भी इनोवेटर होंगे वो क्या करेंगे, इंट्रोडक्शन ऑफ अ न्यू गुड। सो आई एम जस्ट टेकिंग इट एज एग्जांपल। नेक्स्ट पॉइंट इज इंट्रोडक्शन ऑफ न्यू गुड्स। सेकेंड फंक्शन इज इंट्रोडक्शन ऑफ अ न्यू मेथड ऑफ प्रोडक्शन ठीक है, इंट्रोडक्शन ऑफ न्यू गुड्स, इंट्रोडक्शन ऑफ न्यू मेथड्स ऑफ प्रोडक्शन, लिख लिया। अब ये पहली जो आप इनमें से कोई भी फंक्शन कर सकते हैं या फिर आप सारे फंक्शंस भी कर सकते हैं। नए प्रोडक्ट को बनाइए समय, टाइम टू टाइम, समय के साथ। जैसे आजकल जितनी कंपनीज आती हैं, अपना उनका एक एप्लीकेशन जरूर होता है, सही बात है या नहीं? दे आर नॉट, दे हैव देयर एप्लीकेशन एज वेल एज यू कैन प्लेस द ऑर्डर ऑनलाइन एज वेल, सही बात है। अभी आज के टाइम पे कन्वेंशनल कोई एक रेस्टोरेंट ओपन कीजिए और उसमें आप होम डिलीवरी की फैसिलिटी मत दीजिए, नहीं चलेगा। इट इज अ रिक्वायरमेंट, राइट? सो प्रोडक्ट तो हम इस हिसाब से बनाएंगे। अब प्रोडक्ट जो है दैट शुड बी अकॉर्डिंग टू डिमांड एज वेल, वो तो हो गया। सेकेंड पॉइंट कह रहा है कि हम कोई नया मेथड हमें डेवलप करना चाहिए जो प्रोडक्शन की इफिशियंसी को क्या करे, इंक्रीज करे, बढ़ाए। तुम लोगों को बताते हो, जैसे हैंडलूम पहले था, हैंडलूम्स जो थे आपके साड़ी और कपड़े जो बनते थे वो हैंडलूम्स से बनते थे, एंड इट इज टेकिंग अ वेरी लॉन्ग टाइम। नाउ देयर इज अ मशीनरी सिस्टम एंड देयर इज इकोनॉमीज ऑफ स्केल इन द मार्केट, सो वी आर एबल टू गेट द साड़ीज एट वेरी लो कॉस्ट, बट अर्लियर इट वॉज वेरी एक्सपेंसिव, सही बात है ना। तो यहाँ पर आपका वो इसीलिए आया क्योंकि नई मशीनरीज आया, नया मेथड आया प्रोडक्शन का, है ना। तो ये चीज आपको यहाँ भी करना है, नया प्रोडक्ट बनाइए, मेथड्स में चेंजेस लेकर आइए, ठीक है। जैसे पहले हमें हर डेटा को मेंटेन करने के लिए रजिस्टर्स यूज करना पड़ता था, आजकल वी आर बेसिकली हैंडलिंग ऑल द थिंग्स, खासकर फाइनेंस का सब टैली पे रिकॉर्ड होता है, SAP पे रिकॉर्ड होता है ना। So why it basically come? Why these softwares are introduced? Because to increase the efficiency of the organization and for reduce the time, which is basically there for what? आप जो एक एक करके लिख रहे हो जिसमें errors के जो fraud errors के बहुत ज्यादा आपके क्या है possibilities है, तो वो reduce हो जाएगा, है ना। तो आप introduction कर सकते हैं new method of production as well for increasing the efficiency, है ना।
है ना, तो इन सब में इनोवेशन कर सकते हैं। कौन कौन से एरिया में इनोवेशन कर सकते हैं? प्रोडक्ट में, प्रोडक्शन मेथड, ठीक है। नेक्स्ट वन इज ओपनिंग ऑफ अ न्यू मार्केट, ओपनिंग ऑफ अ न्यू मार्केट, ओपनिंग ऑफ अ न्यू मार्केट, ओपनिंग ऑफ अ न्यू मार्केट। सो हाउ मेनी ऑफ यू विजिटेड डोमिनोज? कितने लोग डोमिनोज गए हो? मतलब आई एम आस्किंग दिस, आई गेस एवरी वन ऑलरेडी विजिटेड दैट प्लेस, गए हो। सो आपको बता दूं मैं कि जो डोमिनोज, मैकडे और ये सब, मैकडे तो खैर बहुत पुराना है पटना में, लेकिन ये जो आपके डोमिनोज वगैरह हैं, ये 5-7 साल में बहुत ज्यादा आए हैं। सही बात है, ट्रू है। सो इन शॉर्ट दे स्टार्टेड एक्सप्लोरिंग द न्यू मार्केट एंड फॉर देम पटना बिहार इज अ न्यू मार्केट, राइट। सो इफ यू वॉन्ट टू बी सक्सेसफुल, इफ यू वॉन्ट टू बी अ, बोल सकते हैं ना कि लॉन्ग लास्टिंग अगर आपको बिजनेस को चलाना है, तो उस केस में आपको नए मार्केट को भी एक्सप्लोर करना पड़ेगा। एंटर कीजिए नए मार्केट में, वहां पर जहां पर आपकी जैसा कोई प्रोडक्ट प्रोवाइड नहीं करता है और वहां पर पोटेंशियल कस्टमर्स अवेलेबल है, पोटेंशियल कस्टमर्स जो आपके प्रोडक्ट को खरीदने में इंटरेस्टेड होते हैं या खरीद सकते हैं, अफोर्डेबिलिटी है उनकी, ठीक है। सो आप न्यू गुड्स बनाइए, न्यू प्रोडक्ट्स बनाइए, आप नए मेथड्स को डेवलप कीजिए प्रोडक्शन के लिए, साथ साथ में आप नए मार्केट को भी एक्सप्लोर कीजिए, या तो वहां अनटैप्ड मार्केट को आप एक्सप्लोर कीजिए। अनटैप्ड मतलब जहां पर ऑलरेडी कॉम्पिटिटर्स की अवेलेबिलिटी कम है या किसी ने उस पोटेंशियल चीजों को देखा ही नहीं कि वहां से आपको क्या बेनिफिट हो सकता है, राइट। नेक्स्ट वन इज कंक्वेस्ट, नेक्स्ट फंक्शन इज कंक्वेस्ट, मतलब ये सारे फंक्शन कौन करेगा? एंटरप्रेन्योर करेगा, जो इनोवेटर है, और ये शम्फिटर बोलते हैं, है ना। नेक्स्ट वन इज कंक्वेस्ट ऑफ अ, कंक्वेस्ट ऑफ अ न्यू सोर्स ऑफ सप्लाई ऑफ, न्यू सोर्स ऑफ सप्लाई ऑफ रॉ मटेरियल, रॉ मटेरियल, कंक्वेस्ट अ न्यू सोर्स ऑफ सप्लाई ऑफ रॉ मटेरियल। अच्छा एक चीज बताती हूँ, हमारा जो प्रोडक्शन सिस्टम है वो कैसे चलता है? आपके पास रॉ मटेरियल होगा, प्रोसेस कीजिएगा और फिनिश्ड गुड में कन्वर्ट कीजिएगा, है ना। तो इन्वेंट्री रहता है आपका, ये सब तो कॉस्ट अकाउंटिंग में पढ़ा होगा आप लोगों ने, ओवरहेड कॉस्ट एंड ऑल। चलिए तो वहीं तक पहुंचते हैं कि रॉ मटेरियल जो है, अगर आपका रॉ मटेरियल, आप एक ही रॉ मटेरियल पे बेस्ड है और जिससे प्रोडक्ट बन रहा है वो एक्सपेंसिव प्रोडक्ट बन रहा है, तो ऐसे केस में जो फाइनल आपका जो कॉस्ट होगा प्रोडक्ट का हाई होगा, कंज्यूमर में डिससेटिस्फैक्शन आ सकता है, राइट। सो व्हाट यू कैन डू कि आप नए सोर्सेस को भी एक्सप्लोर करने की कोशिश कीजिए कि कहां से आपको रॉ मटेरियल मिल सकता है ना। आ रही बस समझ में? जैसे बहुत सारी ऐसी कंपनीज हैं, जैसे MRF टायर्स, ये सब क्या है, टायर की जो कंपनी वो रबर पे डिपेंडेंट है, नेचुरल थिंग पे डिपेंडेंट है। पिकल की कोई कंपनी है, निलॉन्स और ये पिकल्स बनाते हैं, वो आपके नेचुरल रिसोर्सेज है, आपकी वेजिटेशन पे डिपेंडेंट है। सही बात है ना। सो आपको कंक्वेस्ट करना है, पाना है, ग्रैब करना है नए सोर्सेस ऑफ सप्लाई ऑफ रॉ मटेरियल, जहां से आपको वो रॉ मटेरियल अच्छे कॉस्ट पे भी अवेलेबल हो जाए, लो कॉस्ट पे, इकोनॉमिकल कॉस्ट पे, और बेटर क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट में भी आपकी हेल्प करे वो, राइट। सो डोंट डिपेंड ऑन वन सप्लाई चेन, वन रिसोर्स, वन सप्लाई रिसोर्स ऑफ द रॉ मटेरियल, बट यू जस्ट नीड टू एक्सप्लोर द अदर सप्लाई रिसोर्सेज एज वेल, ठीक है। तो इन चीजों से आप अपने आप को डिफ्रेंशिएट कर सकते हो फ्रॉम द कॉम्पिटिटर। नेक्स्ट फंक्शन इज, नेक्स्ट वन इज carrying out of a new organization, carrying out of a new organization of any industry, carrying out a new organization of any industry, any industry. So we can say that आप कह सकते हैं हम लोग कि अगर मतलब नए organization जो भी अगर आप मतलब it's carry out of new organization of any industry, so you can basically, यहाँ जो लाइन है they use that is little bit confusing you all, ये कहना चाहते हैं कि आप अपने ऑर्गेनाइजेशन को प्रॉपरली चलाइए, रन कीजिए, कोऑर्डिनेशन कीजिए, ठीक है। इंडस्ट्री जो है, इंडस्ट्री में जो भी आपके ऑर्गेनाइजेशन है उसको आप प्रॉपरली वर्क कीजिए, ठीक है, कैरी कीजिए, नए ऑर्गेनाइजेशन को कैरी कीजिए, नया बिजनेस शुरू कीजिए। सो इट इज सेइंग अबाउट इन दैट कॉन्सेप्ट ओनली, राइट, दैट यू ऑल जस्ट नीड टू मेंटेन द प्रॉपर ऑर्गेनाइजेशन सिस्टम। बस ये लाइन इसको लिख लो, ज्यादा एक्सप्लेनेशन मत करो। ये इन्होंने जो लाइन लिखा, कैरी आउट ऑफ अ न्यू ऑर्गेनाइजेशन ऑफ एनी इंडस्ट्री, कोई नया ऑर्गेनाइजेशन अपने इंडस्ट्री में लेकर आइए, वो इस कंसेप्ट में कह रहे हैं, क्योंकि नया
इंडस्ट्री नया ऑर्गेनाइजेशन अपने इंडस्ट्री में लेकर के आ पाइए, ठीक है। तो बट इट इज अ वेरी एक्सपेंसिव प्रोसेस एज वेल। सो ये सारे इनोवेशन, इन सब चीजों में हम क्या कर सकते हैं, इनोवेशन। अभी ये जो थ्योरी है इट इज नॉट कंप्लीटेड येट, इट इज गोइंग टू, मतलब यहाँ पर अभी एक थोड़ा सा और टाइम लगेगा इस थ्योरी को कंप्लीट करने में, तो इसको नेक्स्ट क्लास में कंप्लीट करेंगे। एनीवन हैव एनी डाउट इन एनी ऑफ द पॉइंट व्हाटएवर वी डिस्कस्ड? पूछना है किसी को ऑनलाइन एंड ऑफलाइन क्लास? एनीवन हैव एनी डाउट इन एनी ऑफ द पॉइंट? नॉट एट मोमेंट। एनीवन हैव एनी डाउट इन एनी ऑफ द पॉइंट? Yes or no? No, ma'am.